अगर आपको भी बार बार खांसी हो रही है, सांस फूलने जैसी प्रॉब्लम हो रही है, कंजेशन हो रहा है, वीजिंग हो रही है, तो ये हो सकता है कि आपको अस्थमा हो। तो ऐसे में आपको नॉनवेज आइटम अवॉइड करने हैं अपनी डाइट से, क्योंकि ये आपके अस्थमा के अटैक को ट्रिगर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें फैट कंटेंट भी हाई रहता है, जिस वजह से पेशेंट में ओवरवेट होने के चांसेस रहते हैं और उससे आपकी लंग्स को और हार्ड वर्क करना पड़ता है। ऑल्सो ये आपके इन्फ्लेमेशन को भी और बढ़ा देता है। इसके साथ ही साथ क्या है कि ये आपका हाईली सैचुरेटेड फैट रहता है। ऑल्सो ये आपकी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को भी बढ़ा देता है। ऐसे में अगर आपको ऐसे सिम्टम्स नोटिस में आ रहे हैं तो आप कोई भी नॉनवेज आइटम अपनी डाइट में ना लें। थैंक यू।